Greetings, wonderful audience. Amarjit here from Amar PTE classes. I hope you all are doing well. Do subscribe to my channel if you have not subscribed yet. Now in this video, I'm going to discuss reading filling the blanks. Yes, reading filling the blanks is the second most important task of the reading section because it is contributing 20 marks in the reading section. So you will get 4 to 5 questions, or you can say 5 to 6 questions in the final PTE exam. So I will discuss the difficulties that mostly students are facing in reading filling the blanks, because mere paas jo students hain, they are doing good in reading and writing filling the blanks, but they are facing difficulty in reading filling the blanks. Because I heard this ki reading filling the blanks is easy as compared to reading and writing, but some of the students are facing difficulty in reading filling the blanks, because I got lot of queries from students ki how they can improve their reading filling the blanks. So I'm taking some examples from July predictions, and I will tell you. And as you see, AP Uni have divided the challenges like easy hai task, medium hai ya hard hai. So I'm taking some examples of AP Uni from July prediction, but its level is hard, means these filling the blanks are little bit difficult. So we will try to solve these examples with little easy way. So let's start without wasting of time. So सबसे पहले आपने क्या ध्यान रखना है कि मोस्टली स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि दे विल स्टार्ट द रीडिंग फ्रॉम द फर्स्ट लाइन एंड दे चूज द ऑप्शन हेयर एंड दे आर कन्फ्यूज्ड कि यहाँ पे जो ऑप्शन है वो करेक्ट है या नहीं है, बट दे वो चूज करते हैं कि हमने पहले फर्स्ट फिलिंग द ब्लैंक्स ही फिल करना है. बट एज यू ऑल नो, रीडिंग फिलिंग द ब्लैंक्स में क्या होता है कि यू विल गेट द ब्लैंक्स ऑन योर स्क्रीन एंड द ऑप्शन विल डिस्प्ले हेयर. सो यू हैव टू चूज द ऑप्शन फ्रॉम दिस साइड, मीन्स यू हैव टू ड्रैग दीज ऑप्शन ऑन हेयर. बट प्रॉब्लम इज दिस कि फॉर एग्जाम्पल यू विल गेट 1, 2, 3, 4, 5 blanks are on your screen and you will get 10 options, sometime more than 10 options for those particular blanks. But reading and writing में क्या होता है कि for one particular blank आपके लिए 4 options given होती हैं, so आपको उसमें से choose करना होता है. So reading filling the blanks में अगर आपका score नहीं आ रहा, then this is the main reason कि आप सबसे पहले first blank को ही fill करते हो. And 90% students जब start करते हैं तो उनकी मोस्टली जो ब्लैंक्स होती हैं फर्स्ट या सेकंड वो गलत होती हैं. व्हेन दे आर फिलिंग फर्स्ट एंड सेकंड रॉन्ग, तो देन ऑटोमेटिकली इट इज़ अंडरस्टूड कि जो आपकी नेक्स्ट ब्लैंक्स हैं वो भी गलत होंगी. सो व्हेन यू आर श्योर कि ये ऑप्शन हो सकता है, देन यू हैव टू फिल. ऐसा नहीं है कि आपने पहले ही पहली ब्लैंक को ही सॉल्व करना है. मीन्स इफ यू वांट टू गेट 60 और 60 प्लस, तो देन आपने मेक श्योर कि आपकी 3 to 4 ब्लैंक्स करेक्ट है, तो आपने ये चीज को श्योर करना है. सो लेट्स स्टार्ट. सो हियर इज द ऑप्शन. पहले आपने सारी ऑप्शंस को रीड आउट करना है, बिकॉज स्टूडेंट्स क्या होते हैं कि या तो पहली 3 ऑप्शन पे स्टक होते हैं या लास्ट वाली 3 ऑप्शंस पे स्टक होते हैं या बीच में स्टक होते हैं, बिकॉज वो एक ही ऑप्शन को बार बार स्टक करते हैं कि यही आएगी. क्योंकि मैं जब डील करती हूँ स्टूडेंट से डेली, तो ये मैं चीज़ देखती हूँ, तो इसलिए मैं आपके साथ ये चीज़ कन्वे कर रही हूँ. सो लेट्स स्टार्ट. पीपल हु विजिट हेल्थ प्रोफेशनल्स टेंड टू बी ओल्डर देन द डैश पॉपुलेशन. Now, because illness increases with age, however, the dash of the population who visited complementary health dash was highest between the age of this and this. The lower rates for people aged 65 years and over with the rate of visits to other health professional increase this. The reason of this difference might include lower level of the complementary therapies by older people. So, इसमें जो बात हो रही है, as its name indicates, it's on the health professionals. So, first है पीपल हु विजिट हेल्थ प्रोफेशनल्स. जो हेल्थ प्रोफेशनल्स को विजिट करते हैं टेंड टू बी ओल्डर देन द डैश पॉपुलेशन. सो यहाँ पे हमारे पास वर्ड है पॉपुलेशन. पॉपुलेशन मीन्स ऑलरेडी वहाँ पे लोग हैं, पॉपुलेशन की बात हो रही है. तो वहाँ पे उन्होंने कहा कि जो मोस्टली विजिट करते हैं वो ओल्डर होते हैं देन द डैश पॉपुलेशन. सो पॉपुलेशन के साथ जो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है, जो कॉलोकेशन है, तो हमारे पास यहाँ पे दो ऑप्शन हैं, पब्लिक
बाकी इनमें से कोई भी ऑप्शन आपका पॉपुलेशन के साथ नहीं जाएगा, और उसके बाद है जर्नल। सो जर्नल इज कि जो जनरल पॉपुलेशन है, जो मोस्टली पॉपुलेशन है, पब्लिक मीन्स लो। सो पब्लिक और पॉपुलेशन ऑलमोस्ट ऑलरेडी सिमिलर है, तो यहाँ पे पब्लिक पॉपुलेशन नहीं आएगा क्योंकि बच्चे यहाँ पे पब्लिक पॉपुलेशन चूज करते हैं। तो यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग हम क्या लगाएंगे, जनरल पॉपुलेशन, बिकॉज और कोई ऑप्शन हमारा इसके साथ सूट नहीं कर रहा है। नेक्स्ट उसने बोला है बिकॉज इलनेस इंक्रीजेस विद एज, क्योंकि इलनेस एज के साथ इंक्रीज हो रही है, इसीलिए जो ओल्डर पीपल हैं दे विजिट टू दी डॉक्टर्स हेल्थ प्रोफेशनल्स। हाउ एवर द डैश ऑफ द पॉपुलेशन हु विजिटेड कॉम्प्लीमेंट्री हेल्थ नाउ। अब उसने बोला है कि जो हाउ एवर द डैश ऑफ द पॉपुलेशन, जो इतनी पॉपुलेशन है वो विजिटेड कॉम्प्लीमेंट्री हेल्थ, जो कॉम्प्लीमेंट्री हेल्थ उसको विजिट करती है, वॉज दी हाइएस्ट बिटवीन दी एजेस 25 एंड 64 ईयर्स। तो उसमें उसने जो प्रपोर्शन दिया है, जो हमारे पास एजेस दिए हैं वो बिटवीन है, बिटवीन मीन्स इसके बीच में वो लाए कर रही हैं, बिटवीन दी एजेस 25 एंड 64 ईयर्स। सो यहाँ पे हमने जो ऑप्शंस चूज करने हैं वो इसके अकॉर्डिंग चूज करने हैं। दी लोअर रेट फॉर पीपल एज्ड 65 ईयर्स एंड ओवर। अब यहाँ पे है हाउ एवर दी डैश ऑफ दी पॉपुलेशन, और यहाँ पे उसने वो पॉपुलेशन की एज दी है, तो यहाँ पे कौन सी पॉपुलेशन होगी? एक्सेप्टेंस पब्लिक नहीं आएगा, प्रपोर्शन आ सकता है, इंडिपेंडेंस कॉन्ट्रास्ट, मेजॉरिटी ऑफ दी पॉपुलेशन नहीं आएगा क्योंकि मेजॉरिटी नहीं दी है उसने, एजेस दी है 25 एंड 64। सो एल्डर भी नहीं हो सकते वो, थेरेपिस्ट डॉक्टर कंट्रोल नहीं हो सकता, तो यहाँ पे क्या आ गया, प्रपोर्शन आ गया, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री हेल्थ भी है और एजेस भी गिवन है। सो अब यहाँ पे है कि इतनी जो पॉपुलेशन है, इतनी प्रपोर्शन का जो पॉपुलेशन है वो विजिटेड करता है कॉम्प्लीमेंट्री हेल्थ। सो कॉम्प्लीमेंट्री हेल्थ वॉज हाइएस्ट बिटवीन दिस। सो वो हेल्थ क्या होंगे? अब हेल्थ प्रोफेशनल्स ऑलरेडी यहाँ पे वर्ड था, प्रोफेशनल्स यहाँ पे हेल्थ प्रोफेशनल्स था, बट यहाँ पे हमारे पास कोई भी हेल्थ प्रोफेशनल्स नहीं है। बट उसने उसके बाद बात करी है दी लोअर रेट फॉर दिस एंड दी विजिट टू अदर हेल्थ प्रोफेशनल। सो मोस्टली हमारे पास प्रोफेशनल्स की बात ही हो रही है, तो हेल्थ प्रोफेशनल मीन्स जो पर्टिकुलर थेरेपी हमें दे रहे हैं। सो यहाँ पे हमारे पास प्रोफेशनल वर्ड नहीं है, बट उसके अकॉर्डिंग थेरेपिस्ट वर्ड हमारे पास है, सो वी विल चूज थेरेपिस्ट। वॉज दी हाइएस्ट बिटवीन दिस, दी लोअर रेट्स फॉर पीपल एज 65 ईयर्स एंड ओवर। अब उसने बोला कि दी लोअर रेट फॉर दी पीपल एज्ड 65 ईयर एंड ओवर विद दी रेट्स ऑफ विजिट टू अदर हेल्थ प्रोफेशनल्स। सो उसके अलावा जो अदर हेल्थ प्रोफेशनल्स को इंक्रीज कर रहे हैं, विच इंक्रीज स्टेडली विद इंक्रीजिंग एज, जो एज के साथ हमारा क्या होता है, इंक्रीज होता है। सो अब यहाँ पे उसने बोला कि दी रीजन फॉर दिस डिफरेंस, अब यहाँ पे डिफरेंस की बात करी है, और यहाँ पे भी हमारे पास डिफरेंस की ही बात हो रही है। तो आप डिफरेंस को कैसे, इस डिफरेंस को लेके कैसे यहाँ पे अपनी ऑप्शन को चूज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे उसने बोला दी रीजन फॉर दिस डिफरेंस माइट इंक्लूड लोअर लेवल्स ऑफ डैश। सो लोअर लेवल ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री थेरेपीज, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास थेरेपीज आ गया, तो इसलिए यहाँ पे थेरेपिस्ट हो गया बाय ओल्डर पीपल। ऑल्टरनेटिवली ओल्डर पीपल मे हैव डिफरेंट ट्रीटमेंट प्रायोरिटीज देन डू यंगर पीपल बिकॉज देयर हेल्थ ऑन एवरेज इज वर्स वाइल अदर इनकम्स आर जनरली लोअर। अब यहाँ पे है दी लोअर रेट फॉर पीपल एज्ड 65 ईयर्स एंड विद दी रेट ऑफ विजिट टू अदर, तो दो चीज़ों के बीच में वो एक डिफरेंस बता रहा है। तो अगर हम डिफरेंस वर्ड को देखें तो हमारे पास एक ही मीनिंग यहाँ पे आता है, कॉन्ट्रास्ट, क्योंकि कॉन्ट्रास्ट का मीनिंग क्या होता है कि दो चीज़ों के बीच में डिससिमिलैरिटी बिटवीन दी टू थिंग्स। नाउ द रीजन फॉर दिस डिफरेंस माइट इंक्लूड लोअर लेवल ऑफ डैश, तो लोअर लेवल किस चीज़ का होगा, कॉम्प्लीमेंट्री थेरेपीज बाय ओल्डर पीपल, तो मतलब जो लोअर लेवल है वो कॉम्प्लीमेंट्री थेरेपीज लेते हैं बाय ओल्डर पीपल। सो ओल्डर पीपल मे हैव डिफरेंट ट्रीटमेंट प्रायोरिटीज, तो उनकी जो प्रायोरिटीज हैं वो डिफरेंट हैं, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हमारे पास वर्ड्स क्या आएगा, एक्सेप्टेंस। सो पब्लिकेशन के लिए हमारे पास पब्लिक वर्ड नहीं होगा,
पॉपुलेशन के लिए तो जर्नल आएगा, प्रपोर्शन की बात यहाँ पे हो रही है, सो हमने यहाँ पे प्रपोर्शन चूज करा है। यहाँ पे ऑलरेडी थेरेपिस्ट की बात हो रही है क्योंकि हेल्थ प्रोफेशनल्स वर्ड यहाँ पे नहीं है तो थेरेपिस्ट आ गया। डिफरेंसेस की बात कर रहा है, सो वी आर टेकिंग हेयर कॉन्ट्रास्टेड, एंड यहाँ पे वो एक्सेप्टेंस करेंगे क्योंकि और कोई ऑप्शन हमारे पास नहीं है, सो हम चेक कर लेते हैं। सो दीज आर दी आंसर्स, सो यू हैव टू चूज योर आंसर्स वाइसली। सो नेक्स्ट वाइट पेपर, इट्स डिफिकल्ट इज ऑल्सो हार्ड। सो वाइट पेपर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे वी हैव फोर ब्लैंक्स एंड अकॉर्डिंग टू फोर ब्लैंक्स वी हैव एट ऑप्शंस। सो मीन्स वन पर्टिकुलर ब्लैंक हैव टू ऑप्शंस। सो लेट अस देन सपोज द माइंड टू बी, एज वी से वाइट पेपर ऑफ ऑल कलेक्टर्स विदाउट एनी आइडियाज, हाउ कम्स इट टू बी फर्निश्ड, वंस कम्स इट बाई द वास्ट स्टोर विच द बिजी एंड डैश फैंसी ऑफ मैन हैज पेंटेड ऑन इट विद एन ऑलमोस्ट एंडलेस वराइटी, हेंस ऑल मटीरियल। सो टू दिस आई वन वर्ड फ्रॉम एक्सपीरियंस इन दैट ऑल अवर नॉलेज इज डैश एंड फ्रॉम दैट इट अल्टीमेटली इट सेल्फ। सो अब उसने बात करी है कि लेट अस देन सपोज द माइंड टू बी एज वी से वाइट पेपर ऑफ ऑल करेक्टर्स विदाउट एनी आइडियाज, तो इसमें उसने वाइट पेपर की बात करी है कि उसमें ऑल करेक्टर्स होते हैं विदाउट एनी आइडियाज, सो वो चीज़ें कैसे आती हैं और हम उन चीज़ों को कैसे फर्निश करते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे ऑप्शंस हैं फेंसेस, बाउंडलेस, वॉयड, यूजलेस, साइट, फाउंडेड, डराइव्स, अनस्पॉन्सर्ड। तो वाइट पेपर के बाद अगर हमने बोला है कि फॉर एग्जांपल हमारा माइंड बिल्कुल क्लियर है बट उसके बाद हमारे माइंड में कुछ आइडियाज आते हैं, करेक्टर्स आते हैं, तो वॉयड क्या होता है कि जो स्पेस है। सो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, वॉयड ऑफ ऑल करेक्टर, जो सभी करेक्टर्स का हमारे पास क्या है, स्पेस है। अब उसने बोला है कि व्हेंस कम्स इट बाय दैट वास्ट स्टोर विच द बिजी एंड फैंसी ऑफ मैन हैज पेंटेड ऑन इट विद एन ऑलमोस्ट एंडलेस वराइटी। सो फैंसी ऑफ मैन हैज पेंटेड ऑन इट, कि कुछ आपके दिमाग में जो पिक्चर्स हैं वो क्रिएट हो रही हैं विद एन ऑलमोस्ट एंडलेस वराइटी, तो उनकी जो वराइटी है वो एंडलेस है, मीन्स वो कभी ख़त्म नहीं होने वाली है। सो यहाँ पे भी उसने बोला कि जो वास्ट स्टोर है, वास्ट मीन्स बहुत डीपली, बहुत बड़ा, विच दी बिजी एंड, सो एंडलेस वर्ड्स के अकॉर्डिंग, क्योंकि उसकी जो वैरायटी है वो ख़त्म नहीं हो रही है, तो उसके अकॉर्डिंग हमारे पास यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन बनता है वो क्या बनता है, बाउंडलेस, क्योंकि वास्ट स्टोर दैट विच दी बिजी, जो बिजी है, और फैंसी ऑफ मैन क्योंकि वो ख़त्म नहीं हो रही, तो बाउंडलेस फैंसी ऑफ मैन। बाउंडलेस मीन्स जिसकी कोई भी लिमिट्स नहीं है, विदाउट लिमिट्स है, कोई भी एंडलेस लिमिट्स नहीं है, सो वी आर चूजिंग हेयर बाउंडलेस। सो नेक्स्ट उसने बोला है, टू दिस आई आंसर इन वन वर्ड फ्रॉम एक्सपीरियंस, कि आई कैन आंसर इट इन वन वर्ड फ्रॉम माई एक्सपीरियंस इन दैट ऑल अवर नॉलेज इज। सो यहाँ पे हमारे पास इज है, सो इज के साथ हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, ईडी फॉर्म। सो अगर हम ईडी फॉर्म की बात करें तो यहाँ पे हमारे पास है फाउंडेड, स्पॉन्सर्ड। तो उसने बोला है कि मैं अपने एक्सपीरियंस से ये चीज़ आंसर कर सकता हूँ कि मेरी जो सारी नॉलेज है, ऑल अवर नॉलेज इज स्पॉन्सर्ड, तो नॉलेज को आप स्पॉन्सर नहीं करोगे, तो यहाँ पे क्या होगा, फाउंडेड। फाउंडेड मीन्स फाइंड की जो हमारे पास थर्ड फॉर्म है, फाइंडेड, फाइंड की नेक्स्ट फॉर्म फाउंडेड, एंड फ्रॉम दैट इट अल्टीमेटली डैश इट्सेल्फ। तो ये अल्टीमेटली इट्सेल्फ को क्या करेगा, फेंसेस करेगा, यूजलेस नहीं होगा, साइट की कोई बात नहीं हो रही है, क्या करेगा ये हमारे पास, यहाँ पे एस वाला आएगा क्योंकि इट अल्टीमेटली डैश इट्सेल्फ, तो इट इज सिंगल, बट यहाँ पे इट के साथ जो वर्ब आएगी उसके साथ हमारे पास क्या होगा, एस, बिकॉज ऑल वी नो कि अगर आप पास्ट प्रेजेंट सिंपल की बात कर रहे हो तो वहाँ पे ही शी इट के साथ हमारे पास क्या आ रहा है, एस, तो यहाँ पे हमारे पास एस वाले क्या है, फेंसेस या ड्राइव्स, बट अगर नॉलेज को आप फाइंड आउट कर रहे हो तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या बनता है, ड्राइव्स। सो लेट्स चेक द आंसर। अब यहाँ पे माइंड की बात करिए, सो फॉर एग्जांपल हमारे माइंड में कोई स्पेस है तो उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे चूज करा है वॉइड।
फ्रॉम एंडलेस यू कैन चूज हेयर बाउंडलेस. बाउंडलेस मीन्स कोई बाउंड्रीज नहीं है. सो नॉलेज को आप हमेशा फाइंड करोगे, फाइंड आउट करोगे, और उसी चीज़ से आप उसको क्या करोगे, ड्राइव करोगे. सो दीज आर दी करेक्ट ऑप्शन. सो नेक्स्ट एग्जाम्पल, ओमनी साइंस. सो यहाँ पे हमारे पास है 1, 2, 3, 4, 5 ब्लैंक्स एंड अकॉर्डिंग टू दैट 10 ऑप्शंस आई थिंक. सो ओमनी साइंस मे बी अ फाइबल ऑफ मैन बट इज नॉट सो ऑफ बुक्स. नॉलेज एज जॉनसन सेड इज ऑफ टू. सो नॉलेज की बात हो रही है. यू मे नो अ थिंग योर सेल्फ कि नॉलेज के अकॉर्डिंग आपको एक चीज़ अपने आप पता है, एंड यू मे नो वेयर टू फाइंड इट, या फिर तुम ये जानते हो कि तुम्हें कहाँ से पता करनी है. नाउ द अमाउंट विच यू मे एक्चुअली नो योर सेल्फ मस्ट एट इट्स बेस्ट बी लिमिटेड, बट वट यू मे नो ऑफ द डैश ऑफ इन्फॉर्मेशन विद प्रॉपर ट्रेनिंग बिकेम ऑलमोस्ट बाउंडलेस, एंड हेयर कम द डैश एंड यूज ऑफ रेफरेंस बुक्स. सो एंड विद अनदर एंड अप्लाइंग योर ओन डैश टू बूथ एंड दे कैन ईजली बी मेड टू बी डैश टू आइडलनेस एंड टू मैकेनिकल यूज शुड नॉट बी मेड ऑफ दैम. सो यहाँ पे उसने बात करी है कि नॉलेज की बात करी है कि एज जॉनसन सेड इज ऑफ टू डैश, दो तरह की होती है. तो नॉलेज अगर दो तरह की हो रही है तो मीन्स प्लूरल होगा. तो प्लूरल में हमारे पास क्या आ गया, साइड्स है, उसके बाद काइंड्स है, और उसके बाद सोर्सेज है. तो सोर्सेज की तो बात नहीं हुई. सोर्स मीन्स आपको कहाँ से क्या चीज़ मिल रही है, काइंड है या साइड है. साइड मीन्स किसी चीज़ की दो साइड्स होना, नेगेटिव या पॉजिटिव. बट उसने बोला है कि एक आपको खुद पता है, एक आप कहीं से ले रहे हो. तो उसके अकॉर्डिंग हमारे पास यहाँ पे कौन सी ऑप्शन आएगी, इज ऑफ टू काइंड्स, मीन्स दो तरह की है. क्योंकि दो ऑप्शन जो हैं, दो तरह की जो है, वो उसने यहाँ पे डिफाइन करी है. नाउ द अमाउंट विच यू मे एक्चुअली नो योर सेल्फ मस्ट एट इट्स बेस्ट बी लिमिटेड बट वट यू मे नो ऑफ द डैश. सो हेयर इट इज द. सो द के साथ हमारे पास क्या आएगा यहाँ पे, नाउन ऑफ इन्फॉर्मेशन में विद प्रॉपर ट्रेनिंग बिकम ऑलमोस्ट बाउंडलेस. एक तो ये एक चीज़ है कि आपको खुद से पता है, बट आप उसको इम्प्रूव कैसे कर सकते हो कि आपके पास विद प्रॉपर ट्रेनिंग है और प्रॉपर इन्फॉर्मेशन है. सो यहाँ पे उसने बोला है डैश विद प्रॉपर ट्रेनिंग. सो प्रॉपर ट्रेनिंग मीन्स कि आपके पास बहुत अच्छे सोर्सेज हैं, क्योंकि उसने यहाँ पे बाउंडलेस की भी बात करी है, और यहाँ पे वो रेफरेंस बुक्स की बात कर रहा है. इन कनेक्शन विद अनदर एंड अप्लाइंग योर ओन डैश. सो यहाँ पे हमारे पास क्या होंगे, सोर्सेज. क्योंकि एक उसने, बिकॉज ही इज सेइंग कि यहाँ आपको कितना पता है, उसके बाद आपके पास सोर्सेज कितने अवेलेबल हैं, कि आपके पास प्रॉपर ट्रेनिंग है और वो जो सोर्सेज हैं वो बाउंडलेस हैं, कैसे हैं. सो हेयर कम द डैश एंड यूज ऑफ रेफरेंस बुक्स, द वर्किंग ऑफ वन बुक इन कनेक्शन विद अनदर. नाउ हेयर कम द डैश, अगेन यहाँ पे द है, तो यहाँ पे क्या आएगा, नाउन. अब यहाँ पे उसने क्या बोला है, एंड यूज. सो यूज से रिलेटेड यहाँ पे कोई वर्ड आएगा, यूज ऑफ रेफरेंस बुक्स द वर्किंग ऑफ वन बुक इन कनेक्शन विद द अदर. तो यूज है मीन्स आप उन रेफरेंस बुक्स को यूज कर रहे हो एंड वैल्यू कर रहे हो. सो वैल्यू एंड यूज, क्योंकि यहाँ पे सिंगुलर है हमारे पास, तो सिंगुलर ही हमारे पास यहाँ पे आएगा. सो एक्सपेंस यहाँ पे नहीं जा सकता, आउटपुट या और कोई चीज हमारे पास यहाँ पे नहीं जा सकती. सो नेक्स्ट उसने बोला है अप्लाइंग योर ओन, तो आप अपनी खुद की जो है वो वहाँ पे अप्लाई कर रहे हो. सो इट्स वेरी इजी, ये वाला जो ऑप्शन है वो बहुत इजी है, कि अपनी क्या अप्लाई करोगे. मींस गेट्स एज नियर टू दैट ऑमनीसेंट वॉल्यूम विच tells everything as we shall get, and although single volume of work everything does not exist, so we apply our own intelligence. Next is necessary as I believe reference books to be, they can easily be made to be to idleness and to mechanical a use should not be made of them. So उसने बोला है कि जो रेफरेंस बुक्स हैं वो आइडलनेस हैं, टू मैकेनिकल भी हैं, और यूज शुड नॉट बी मेड ऑफ देम. तो यहाँ पे क्या वर्ड बनता है हमारे पास, साइड्स हैं, आउटपुट है, प्रॉपर्टी तो नहीं होगा रेफरेंस बुक्स, एक्सपेंस भी नहीं है, कोई खर्चा नहीं हो रहा, डिवोटेड भी नहीं है कि किसी किस चीज़ को डिवोट कर रहे हो. तो यहाँ पे हमारे पास एक ही ऑप्शन करेक्ट बनती है, कॉन्ट्रीब्यूटरी. सो लेट्स चेक इट. तो ये थे हमारे पास ऑप्शंस.
आप अपने ऑप्शंस भी चेक कर सकते हो। नेक्स्ट ऑर्केस्ट्रा, सो हेयर वी हैव 1 2 3 4 5 6 7, 7 ब्लैंक्स। सो इसमें आपने क्या करना है कि जो आपको पहले इजी लग रही है आपने वो चीज़ फिल करनी है। सो अवे फ्रॉम दिस शॉपिंग डिस्टेंस टॉल डाउन साइड स्ट्रीट फिल्ड विद रोज ऑफ टॉल ब्रिक डैश इन द अर्ली इवनिंग और ऑन अ वीकेंड मॉर्निंग यू विल हेयर द डैश ऑफ अ क्लासिकल म्यूजिक फ्रॉम अ पियानो प्लेड बाय दिस इन हर 70s एंड डैश डाउन अनदर अलॉय टूवर्ड कंक्रीट एंड इन चाइना क्लासिकल म्यूजिक इज डैश एंड प्राइवेट म्यूजिक इन शंघाई। सो यहाँ पे हमारे पास क्या है इसके साथ यहाँ पे क्या जाएगी ईडी फॉर्म और यहाँ पे द है सो द के साथ क्या जाएगा यहाँ पे नाउन। अब फर्स्ट स्टार्ट करते हैं। अब उसने बोला है कि शॉपिंग डिस्ट्रिक्ट है स्टॉल डाउन साइड ट्रीज फिल्ड विद रोज ऑफ टॉल ब्रिक। टॉल ब्रिक मीन्स जो लंबी दीवारें हैं हमारे पास। सो टॉल ब्रिक दीवारों की बात हो रही है तो यहाँ पे उसने शॉपिंग डिस्ट्रिक्ट की बात करी है, कैकोफोनी की बात करी है, स्ट्रीट्स की बात करी है। तो टॉल ब्रिक के उससे हमें पता चल रहा है कि जो टॉल ब्रिक्स होंगी वो किसके लिए होंगी, हाउसेस के लिए। अब नेक्स्ट उसने बोला है इन दी अर्ली इवनिंग और ऑन अ वीकेंड मॉर्निंग, इवनिंग की बात करें या वीकेंड मॉर्निंग की बात करें, यू विल हेयर दी डैश ऑफ अ क्लासिकल म्यूजिक। सो आप क्लासिकल म्यूजिक की क्या सुनोगे, यहाँ पे जो ऑप्शन है उनके अकॉर्डिंग हमारे पास वॉइस और साउंड है, बट अगर हम म्यूजिक की बात करें तो जो करेक्ट कॉलोकेशन जाती है तो वहां पे करेक्ट कॉलोकेशन क्या आती है, साउंड। नाउ ऑफ क्लासिकल म्यूजिक डैश फ्रॉम अ पियानो। अब उसने बोला है कि पियानो से ऑफ अ म्यूजिक डैश फ्रॉम अ पियानो प्लेड बाय अ 10 ईयर ओल्ड और अ ग्रैंड मदर। सो मीन्स जो चीज़ अभी चल रही है, मीन्स ऐसा नहीं है कि वो चीज़ ख़त्म हो चुकी है या वो चीज़ होगी। सो दिस इज़ इन द कॉन्टीन्यूस फॉर्म, क्योंकि उसने बोला कि यू विल हेयर, तुम एक ऐसी साउंड सुनोगे जो वहाँ से निकल रही है। सो ING वाले हमारे पास कौन से हैं, ड्रिफ्टिंग, बूमिंग, प्लमेंटिंग एंड प्लेइंग। सो ड्रिफ्टिंग इज फिसलना, कि जो हमारे पास पियानो से मिल रही है, जो हमें सुनाई दे रही है। सो सुनाई देने वाला यहाँ पे कोई वर्ड नहीं है, सो हम यहाँ पे चूज कर सकते हैं ड्रिफ्टिंग। नेक्स्ट है एंड डैश डाउन। तो अगर आप उसने बोला है कि डैश डाउन अनदर एले टूवर्ड कंक्रीट एंड यू विल हेयर दिस फ्रॉम अ वायलिन और परहैप्स अ सेलो अकॉर्डियन और फ्लूट इन चाइना म्यूजिकल क्लासिकल म्यूजिक इज डैश। अब उसके बाद उसने कहा है कि अगर आप कहीं और जाओगे, क्योंकि उसने बोला है अनदर अले टूवर्ड कंक्रीट, तो यहाँ पे और कहाँ जाने के लिए आपके पास यहाँ पे वर्ड्स कौन से हैं, क्लाइम नहीं करोगे, टेम्पो नहीं करोगे, शेफ्स टीचर्स की अभी बात नहीं हुई है, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा एंड वंडर, मतलब आप उस चीज़ को घूमोगे। देन टूवर्ड कंक्रीट एंड डैश यू विल हेयर दिस फ्रॉम अ वायलिन और दिस। अब उसने बोला है कि टूवर्ड कंक्रीट, अब फर्स्ट उसने हाउसेस से स्टार्ट करा, फिर उसने एक स्ट्रीट गया, दूसरी स्ट्रीट गया, तो उसके बाद वो कहीं और भी जाएगा, तो लेट्स इसको अभी छोड़ते हैं। इन चाइना क्लासिकल म्यूजिक इज डैश एज माइटली पर आवर प्राइवेट म्यूजिक इन डैश शंघाई कैन रेडली अर्न मोर देन 5 टाइम्स द एवरेज पर कैपिटा मंथली इनकम। सो यहाँ पे प्राइवेट म्यूजिक की बात हो रही है शंघाई में, तो अर्न की बात हो रही है, तो प्राइवेट म्यूजिक क्या होगा हमारे पास, शेफ नहीं होंगे, तो यहाँ पे क्या ऑप्शन आएगी, टीचर्स। सो चाइना क्लासिकल म्यूजिक इज कमांडिंग पर आवर, सो यहाँ पे उसने कमांडिंग की बात करी है, सो हेयर इट कैन बी ING, सो लेट्स टेक इट बूमिंग, क्योंकि कमांडिंग मतलब वो उस टाइम पे काफ़ी पॉपुलर है, काफ़ी पॉपुलैरिटी में है। सो यहाँ पे बिल्डिंग्स की बात हो रही है और यहाँ पे उसने म्यूजिक की बात करी है, सो अगर हम बिल्डिंग्स की बात करें तो हमारे पास एक ही वर्ड बचता है, स्काई स्क्रैपर्स,
क्योंकि जो स्काई स्क्रैपर्स हम यूज़ करते हैं बिग बिल्डिंग्स के लिए. सो पहले हम आंसर चेक कर लेते हैं. सो सबसे पहले है फिल्ड विद रोज एंड टॉल ब्रिक, उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे हाउस चूज करा. तो म्यूजिक की बात हो रही है तो वॉइस नहीं होगा यहाँ पे, साउंड आएगा. तो जो म्यूजिक है उसके लिए जो पॉपुलर पर्टिकुलर वर्ड है, जो फिट वर्ड यहाँ पे बैठ रहा है, वो ड्रिफ्टिंग बैठ रहा है. वंडर मतलब कि जब आप घूमना शुरू करोगे. तो स्काई स्क्रैपर मीन्स जो बिग बिल्डिंग्स हैं. म्यूजिक बूम कर रहा है क्योंकि उसने यहाँ पे ओवर टूर बोला है. एंड हियर इज द टीचर्स. सो नेक्स्ट ऑर्केस्ट्रा. नाउ दीज आर दी ऑप्शंस. मोर देन सिंपली पुटिंग फ्लावर इन अ डैश, इकबाना इज अ डिसिप्लिन आर्ट फॉर्म विच इन नेचर एंड ह्यूमैनिटी आर ब्रॉट टूगेदर. कंट्रेरी टू दी आइडिया ऑफ अ पार्टिकलर्ड और मल्टी कलर्ड ऑफ ब्लूजम्स, इकबाना ऑफन एम्फेसाइज अदर एरियाज ऑफ दी डैश सच एज स्टेम एंड लीव्स. एंड थ्रू इकबाना इज एन. सो यहाँ पे एन एट मीन्स यहाँ पे जो ऑप्शन आएगी वो वॉवल है. सो हम सबसे पहले फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं बिकॉज इट इज ईजी. अब उसने बोला कि मोर देन सिंपली पुटिंग अ फ्लावर, आपने फ्लावर्स को पुट करना है इन अ डैश. आप फ्लावर्स को किस में पुट कर सकते हो? कंटेनर में पुट कर सकते हो. और उसके अलावा कोई यहाँ पे वर्ड नहीं है जो यहाँ पे सूट कर रहा है. सो हमारे पास इन अ मीन्स एक, एक तो अ है और ऊपर से किसी चीज़ में आप रख रहे हो. सो फ्लावर्स को रखने के लिए एक ही वर्ड यहाँ पे प्रॉपर है, कंटेनर. अब नेक्स्ट उसने बोला है कि ह्यूमैनिटी आर ब्रॉट टुगेदर, दो चीज नेचर और ह्यूमैनिटी को आप इकट्ठा लेके आ रहे हो. सो यहाँ पे उसने बात करी है मल्टी कलर की और पर्टिकलर की ऑफ ब्लूसम्स. तो यहाँ पे उन चीज़ों का क्या होगा? इकबाना ऑफन एम्फेसाइज अदर एरियाज ऑफ द डैश. सो उन दोनों चीज़ों का हम यहाँ पे कंट्रैरी टू दी आइडिया बोला उसने. तो यहाँ पे हमारे पास ब्लूसम्स का क्या होगा? अरेंजमेंट. सो ऑफन एम्फेसाइज अदर एरियाज ऑफ दी डैश. तो यहाँ पे उसने बोला स्टेम एंड लीव एंड पुट एम्फेसिस ऑन शेप लाइन एंड फॉर्म. तो स्टेम एंड लीव मीन्स जो तना है उसकी बात हो रही है, जो पत्तों की बात हो रही है. तो मीन्स किस किस स्टेम और लीव होंगे वो प्लांट के. अब नेक्स्ट है, थ्रू इकबाना इज एन डैश ऑफ क्रिएटिविटी सर्टन रूल्स गवर्न इट्स फॉर्म. सो AEIOU मीन्स एक्सप्रेशन या इल्यूजन. दो ही ऑप्शंस बनते हैं, बट इल्यूजन तो होता है कि आप किसी चीज़ को अंधकार में रख रहे हो. तो बट उसके अकॉर्डिंग हमारे पास यहाँ पे एक्सप्रेशन ऑफ क्रिएटिविटी. सो फर्स्ट वन इज कंटेनर, अरेंजमेंट, प्लांट एंड एक्सप्रेशन. नेक्स्ट हिस्ट्री, एडवर्टाइजमेंट इज ऑल्सो हेयर, इट्स ऑल्सो हार्ड लेवल. ऑलमोस्ट ऑल पब्लिक स्पेसिस नाउ डेज हैव एडवर्टाइजमेंट्स इन साइड एंड ऑल फॉर्म्स ऑफ मीडिया फ्रॉम न्यूज पेपर टू द सिनेमा टू द इंटरनेट आर डैश विद एडवर्ट्स. मीन्स इसमें एडवर्टाइजमेंट्स की बात हो रही है कि जैसे आप मीडिया की बात करते हो, न्यूज पेपर, सिनेमा में भी जाते हो, तो सर जगह हमारे पास क्या होती है? एडवर्टाइजमेंट्स होती है. तो उसके अकॉर्डिंग हमारे पास करेक्ट ऑप्शन क्या आएगी? फिल्ड, क्योंकि ऑलरेडी भरे हुए हैं. आर है तो ईडी फॉर्म आएगी. तो ईडी के मतलब भरे हुए होना, ऑलरेडी वहाँ पे वो चीज़ें हैं. तो उसके अकॉर्डिंग हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे फिल्ड. विदाउट इट बिजनेस ऑफ ऑल टाइप्स एंड साइजेस वुड डैश टू इन्फॉर्म पोटेंशियल कस्टमर. मीन्स एडवर्टाइजमेंट के बिना जो बिजनेसेस हैं, किसी भी तरह के बिजनेस हैं, तो उनको अपने कस्टमर तक पहुंचना डिफिकल्ट है. दिस इज द मीनिंग ऑफ द लाइन. सो यू हैव टू ट्राई टू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ द लाइन. सो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा कि जो उनको, उनके लिए एक तरह का क्या हो जाएगा? स्ट्रगल हो जाएगा कि वो किस तरह से पहुंच रहे हैं. तो ऑल टाइप्स एंड साइजेस वुड स्ट्रगल टू इन्फॉर्म पोटेंशियल कस्टमर्स. नेक्स्ट इज
When looking for products to buy and services to use without advertising the promotion of products and dash कि एडवर्टाइजिंग के बिना जो उनके प्रोडक्ट्स हैं एंड प्लस दैट कॉन्ट्रीब्यूट टू अवर फिजिकल एंड साइकोलॉजिकल वेलबींग मेडिसिन टू ट्रीट माइनर एलिमेंट्स. सो प्रोडक्ट्स है मीन्स यहाँ पे भी जो आंसर होगा वो उसमें एस होगा. तो एस वाले यहाँ पे हमारे पास हैं प्रैक्टिसेस देन ओनली प्रैक्टिसेस, और तो हमारे पास कोई एस वाला है ही नहीं है. तो प्रोडक्ट्स के साथ हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, प्रैक्टिसेस. यू कैन ईजली चूज द आंसर्स. नाउ क्लोज एंड कॉस्मेटिक्स, ये सारे बिजनेसेस की बात करी है उसने. कॉस्मेटिक है, क्लोज है, मेडिसिन हैं, ऑल टाइप ऑफ बिजनेस. टू मेक अस लुक एंड फील बेटर वुड बी डैश मोर प्रॉब्लमेटिक देन इट इज. सो वुड बी एंड विदाउट एडवर्टाइजमेंट एंड द डैश रिप्रेजेंटेड इन दैम द वर्ल्ड वुड बी अ फार डैश प्लेस. सो उसने बोला है कि जो विदाउट एडवर्टाइजमेंट है तो जो वर्ल्ड होगा वो कैसा प्लेस होगा, तो या तो अच्छा हो सकता है या बुरा हो सकता है. बट एडवर्टाइजमेंट के बिना जब हमें किसी चीज़ का पता ही नहीं चलेगा तो यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, डलर, क्योंकि हैप्पियर तो नहीं होगा. अब नेक्स्ट है एंड विदाउट एडवर्टाइजमेंट एंड द डैश रिप्रेजेंटेड इन देम. अगर आप उसमें एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहे हो या एडवर्टाइजमेंट्स में कुछ खास बात नहीं बता रहे हो कि जिससे कोई चीज या कोई प्रोडक्ट आपका कोई खरीदे, तो यहाँ पे क्या आएगा, एस्पिरेशंस. क्योंकि अगर आप एडवर्टाइजमेंट दे रहे हो तो वहां पे आप मैसेजेस तो देगो मतलब दे रहे हो मैसेजेस तो, बट वहां पे एस्पिरेशन नहीं है, कुछ अच्छे वर्ड्स आप यूज नहीं कर रहे हो. एंड मेक अस लुक एंड फील बेटर वुड बी डैश मोर प्रॉब्लमेटिक देन इट इज. सो यहाँ पे एक ही ऑप्शन बनता है, स्पोरेडिकली तो नहीं आएगा, इनफाइनाइटली. So these are the answers. Check your answers also. Next, this is the last example. History. What history books tell us about the past is not everything that happened but what historians have. So यहाँ पे have है means यहाँ पे third form of verb. So third form of verb means screened, paused, selected या intervened. So screen, pause और intervene तो नहीं आएगा. यहाँ पे जो historians ने select करा वही हमारी क्या है, history है. The history curriculum was the subject of considerable public and media. So public and media, उन दोनों का क्या होगा, इंटरेस्ट होगा, पैशन तो नहीं होगा, तो यहाँ पे क्या आएगा हमारा, इंटरेस्ट. सो पीपल रोट लेटर टू द प्रेस अबाउट इट. द प्राइम मिनिस्टर ऑफ द टाइम मार्गरेट थैचर डैश इन द डिबेट. सो ऑलरेडी हो चुकी है इस चीज, तो यहाँ पे क्या आएगा, इंटरवीन. सो आई एम चेकिंग आंसर. सो ये इजी है. सो ऐसा होता है कि जो रीडिंग फिलिंग द ब्लैंक्स हैं वो सम टाइम रीडिंग एंड राइटिंग फिलिंग द ब्लैंक्स में भी होती हैं. जैसे ये वाली ब्लैंक है, सेम पैराग्राफ यू कैन ऑल्सो गेट इन द रीऑर्डर पैराग्राफ्स. सो दिस इज द वे टू इम्प्रूव योर रीडिंग फिलिंग द ब्लैंक्स. मीन्स यू कैन ऑल्सो इम्प्रूव योर रीड अलाउड बाई यूजिंग रीडिंग द ब्लैंक्स, बिकॉज रीड द पैसेजेस अलाउड इफ यू कैन इट. So if you are facing any kind of difficulty in reading section and speaking section and in PTE, then you can contact me for online and offline classes. My number is given in the description box. And share these videos with your friends and subscribe to my channel. Thank you so much for watching this video.